नमस्कार दोस्तों, सरकारी भर्ती में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं टाइपिंग से जुड़ी बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूं, क्योंकि अब मैं टाइपिंग नहीं दिखाने वाला आज की वीडियो में, सिर्फ उससे जुड़ी जो आप लोगों के प्रश्न हैं उनके मैं उत्तर देने की पूरी कोशिश करूंगा। क्योंकि हर एक वीडियो में जो है टाइपिंग से रिलेटेड जो है कमेंट्स आ रहे हैं कि ये इशू है, कॉमा का इशू है, स्पेस का इशू है, मैटर का इशू है। तो आज हम इसी के बारे में पूरा डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, इस वीडियो में सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, कोई लंबी वीडियो होने वाली नहीं है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, एक मैं जजमेंट ऑर्डर जो है डाउनलोड कर रहा हूँ। ठीक है, उसके थ्रू मैं आपको समझाऊंगा, जैसे फॉर्मेट है वैसे ही आपको टाइपिंग करनी है, कैसे करनी है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जैसे जजमेंट ऑर्डर से यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और एक जजमेंट ऑर्डर जो है यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ। तो अभी ये ओपन हो रहा है। चलिए कोई सा भी मैं लास्ट ये वाला कर लेता हूँ, चौथा वाला जजमेंट ऑर्डर्स, क्योंकि कई ऐसे वीडियो में मैंने एग्जाम्पल में पहला वाला लिया था। अच्छा, यहाँ पे सिक्योरिटी कोड दिया मांगता है, तो आपको सिक्योरिटी कोड देना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। अच्छा, आप लोगों को एक चीज़ और मैं आपको बताने वाला था। कल मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में मैंने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया हुआ था टाइपिंग से जुड़ी, अब उसको देख लीजिएगा। मैंने खुद देखा था कि यार कितने की स्पीड होनी चाहिए ताकि अच्छे नंबर आप पा सको। ठीक है, और जो है अगर पासिंग मार्क भी पाना चाहते हो तो कितनी की स्पीड भी होनी चाहिए, राइट। तो मैंने 20 मिनट का टारगेट बनाया और जो है उस पर मैंने टाइपिंग की। ठीक है, टाइपिंग 50 की स्पीड में गई है। ठीक है, 45 से 50 की स्पीड में गई है और 920 वर्ड 20 मिनट में टाइप हुए हैं। मतलब लगभग डबल, यानी 500 वर्ड आपको 20 मिनट में टाइप करने हैं। मैंने 900 जो है 20 वर्ड्स जो है 20 मिनट में टाइप किए हैं। तो ये सोच लो 50 की स्पीड है, तो 50 की स्पीड है और एक्यूरेसी जो है, मेरा एक्यूरेसी वहाँ पे डाउन हुआ था 96%, तो मान के लिए 45-47 नंबर्स के करीब था। चूँकि मैंने डबल किया था, अगर मैं आराम से करता सारी चीज़ें तो 50 में 50 नंबर पाने के लायक था, यानी कि मैं पा सकता था। ओके, मैं तो ऐसे जल्दी टाइप करके मैं चेक कर रहा था। ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, सुन लीजिए सारी चीज़ें। ये नहीं कि बड़ा शॉर्ट में वीडियोस देखना है आपको, ये चीज़ें शॉर्ट वाली चीज़ कोई जो है ज़्यादा समझ में नहीं आती। ठीक है, तो इसलिए सुनिए बड़ा ध्यान से जो मैं बोल रहा हूँ। तो टेलीग्राम ग्रुप में जो लोग जो है ज्वाइन नहीं हुए हैं वो फटाक से ज्वाइन हो जाएं टेलीग्राम ग्रुप में। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक मैंने डाल रखा है, वहाँ पे जाकर ज्वाइन हो जाइए। और वहाँ पे देखिए डेली क्विज़ भी चलता है आप लोगों के नॉलेज के लिए। ठीक है, हर एक सब्जेक्ट से, सिर्फ जो है मैथ को छोड़ के हर एक सब्जेक्ट से क्विज़ चलाता हूँ मैं। ठीक है, और जो है वहाँ पे स्क्रीनशॉट भी देख लो आप, वहाँ पे मैंने शेयर किया हुआ है। तो वहाँ पे मान के चलो 45 से 50 की स्पीड में अगर आ रहा है, 500 वर्ड अगर आप टाइप कर पा रहे हो अच्छे से, ठीक है, और एक्यूरेसी जो है आपका बिल्कुल सही है, तो आप 50 में से 50 नंबर पा सकते हो। ओके, थोड़ा सा एक्यूरेसी डाउन हुआ, यानी कि 10-20 वर्ड गलत हुए तो 2 नंबर कटेंगे। आप सॉरी 10-20 गलती पाई गई वहाँ पे, वैसे भी पता था कि आपके एक गलती के 0.01 नंबर कटेंगे। ठीक है, तो 20 गलती हो गए, 2 नंबर कट गए। ठीक है, तो 48 नंबर तो पा सकते हो अच्छे से तैयारी करोगे तो। अच्छा, ये चीज़ें आप देख लेना टेलीग्राम ग्रुप में, जो मैंने शेयर किया है वो स्क्रीनशॉट देख लीजिएगा। उसके हिसाब से थोड़ा सा मोटिवेट हो जाओ यार आप लोग। कोई लोगों का तो ये भी आता है कि भैया 50 तो हलवा है क्या, मतलब 50 जो है टाइपिंग स्पीड हलवा है क्या। भैया कभी आपने काम किया है किसी MNC कंपनी में? आप देख लेना, मेरे मित्र काफ़ी हैं और मैं गया भी हूँ उन कंपनियों में घूमने। भाई साहब वहाँ पे 70-80 100 की स्पीड रखते हैं वो। ठीक है, तो देखो वो यूज टू है। स्टार्टिंग में सबको असंभव लगता है कोई चीज़, बाद में काम करते रहोगे सब इक्वली हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए ये चीज़ें मैंने थोड़ा सा हट के बात कर लिया है, क्योंकि ये चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि आपकी स्पीड हो सकती है। ठीक है, और आपकी स्पीड अगर मिनिमम पासिंग मार्क लाना है तो 25 से 30 जो है स्पीड बना के रखिएगा हमेशा। मतलब 25 से 30 नंबर के करीब लाना है आपको, 30-35 के करीब, तो 25-30 की स्पीड बना के रखिए। एक्यूरेसी बिल्कुल सही, ठीक है, 100% ही रखिए, मैं तो यही कहूँगा 100%। अच्छा, मैं इसके बारे में आपको समझा रहा हूँ, इसको मैं जो है कंट्रोल P करके सेव करता हूँ और समझाता हूँ कि कैसे आपको टाइपिंग करना है। और अब जो है ये सोच लो यार, समझ लो,
एग्ज़ाम जो है बिल्कुल नज़दीक है। आपको तो टाइपिंग में कन्फ्यूजन है, मुझे लगता है कि पता नहीं क्या मतलब समझ में नहीं आता आपको टाइपिंग से जुड़े कितने प्रश्न जो है आपके माइंड में घूमते रहते हैं। ठीक है, तो देख लो बड़ा ध्यान से। ठीक है, इसको मैं सेव कर लेता हूँ। ये कहाँ पे सेव हुआ है देखते हैं। सॉरी, सेव नहीं हुआ है क्या, दोबारा मैं सेव कर लेता हूँ। ठीक है, प्रीव्यू आ गया, सेव, पॉपअप दिया। अच्छा, ये डाउनलोड्स में सेव है, ये डाउनलोड्स में सेव है। ठीक है, तो मैं इसको कट करता हूँ और कंप्यूटर के डाउनलोड में जाऊँगा और वहाँ से मैं इसको ओपन करके देखता हूँ। ठीक है, चलिए, तो ये जजमेंट ऑर्डर्स हैं। आप सोच लो, समझ लो अच्छे से जो मैं समझा रहा हूँ। ठीक है, और उसके बाद लग जाओ आँख मूंद के आप अपने टाइपिंग में। आप आराम से 50 में 50 नंबर पा सकते हो। ये देखो, मैंने खुद किया है। जब इतना जो है अच्छा स्कोर जा रहा है, ठीक है, 45-50 की स्पीड में, तो आप क्यों नहीं कर सकते? ठीक है, डेली प्रैक्टिस किया करिए। अच्छा, ये जजमेंट ऑर्डर्स कुछ इस टाइप के आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पे। ठीक है, या तो उनका एक सॉफ्टवेयर होगा। ठीक है, उस सॉफ्टवेयर में जो है ऐसे ही ये जो है दिखेंगे और नीचे जो है आपको टाइपिंग करने के लिए कुछ ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि अभी तो एग्ज़ाम हुआ नहीं है और उनका आइडिया भी नहीं पता है कोई सारी चीज़ें, लेकिन अनुमान के साथ बताया जा रहा है कि हाँ, वर्ड ऐसे दिखेंगे आपके, जो फॉर्मेटिंग होगा इस टाइप का दिखेगा। और जो है टाइपिंग में जैसे मैंने आपको बताया था नोटपैड टाइप का, ठीक है, जैसे नोटपैड मैं खोल के दिखाता हूँ तो ऐसे दिखेगा। सॉरी, नीचे आता हूँ, ऐसे दिखेगा और ऐसे आपको टाइपिंग करनी है। ओके, अच्छा सुनो, यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूँ, लोगों को बड़ा कन्फ्यूजन है स्पेस को लेके और एंटर को लेके। ठीक है, तो सुन लो, इन दोनों के बीच में कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं रहेगा। ठीक है, जैसे फॉर्मेटिंग है वैसे ही करना है। जैसे आप नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि आपको टाइपिंग जैसे दिया है वैसे ही करनी है। ठीक है, सेम फॉर्मेट में। तो जैसे AFR एंटर, आपको एक एंटर देना है, कोड नंबर ये, फिर स्पेस -84। ठीक है, यहाँ पे एक स्पेस चलेगा, फिर केस के बाद यहाँ पे एक स्पेस है, फिर कॉलन हाइफन है। ठीक है, फिर एप्लीकेशन ये है। तो याद रहे इन सब चीज़ों के बीच में स्पेस है, एक स्पेस देना है, एक स्पेस देना है। यहाँ पे देख सकते हैं काउंसिल फॉर अपोजिट पार्टी, फिर स्पेस देना है, फिर कॉलन हाइफन देना है। ओके, अच्छा, यहाँ पे एक बार एंटर मारोगे, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे है, एक बार एंटर मारोगे तो यहाँ बीच में पहुँचोगे। ठीक है, यहाँ पे बीच में पहुँचोगे, नीचे पहुँचोगे। तो अब देखो, एंटर मारने के बाद यहाँ से लिखना आपको शुरू करना है, एक एंटर और मारना है आपको। ठीक है, जैसे सेम फॉर्मेट है, जहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पे खुद आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक स्पेस का एक्स्ट्रा जगह है। ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे भी देख सकते हो, यानी आपको 2 एंटर मारने हैं। 2 एंटर मारने के बाद ये ऐसे लिखना है। ठीक है, तो आप देख रहे हो कि सेम फॉर्मेट में जैसे है वैसे, यहाँ पे लिखने के बाद आपको स्पेस देने की जरूरत नहीं है, सीधे एंटर मार देना है। फिर 1 नंबर लिखने के बाद स्पेस देने के बाद आपको यहाँ से लिखना शुरू कर देना है। ठीक है, यहाँ पे जैसे कॉमा है, देखिए, अगर आप जो है कॉमा छोड़ देते हो तो इसका भी नंबर आपका कटता है। अगर आप एक्स्ट्रा स्पेस भी दे दोगे तो उसका भी नंबर आपका कटेगा। और उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ जिन लोगों को समझ में नहीं आता वर्ड और कैरेक्टर में, तो भैया जैसे योगेंद्र है, यहाँ पे लिखा हुआ योगेंद्र, तो योगेंद्र अगर पूरा टाइप करोगे ना तभी वो एक वर्ड माना जाएगा। ठीक है, अरे अगर आप वाई, कुछ लोगों का नाम वाई टाइप कर देंगे एक वर्ड हो जाएगा सर। अरे भैया, ये कैरेक्टर होता है, कैरेक्टर वर्ड में समझ में अगर नहीं आता तो एक बार थोड़ा सा समझ लीजिए, अपने बेसिक को थोड़ा सा और अच्छे से करिए, क्योंकि गलती आपकी नहीं है, थोड़ा समझ नहीं पा रहे हो या फिर आपको पता ही नहीं था बहुत पहले से। ठीक है, तो कैरेक्टर वर्ड में समझना बहुत ज़रूरी है। तो हाँ, पूरा वर्ड लिखोगे एक कैरेक्टर माना जाएगा। तो ओवरऑल सारे कैरेक्टर अगर जैसे एक ये वर्ड हो गया, दूसरा ये वर्ड हो गया, तीसरा ये वर्ड हो गया, चौथा ये वर्ड हो गया, पांचवा ये वर्ड, यानी पूरा टाइप करोगे तब एक वर्ड माना जाएगा। जैसे रविंद्र पाल सिंह कश्यप, तो रविंद्र 1 हो गया, पाल 2 हो गया, सिंह 3 हो गया, कश्यप 4 हो गए, तो ये 4 वर्ड हो गए। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इन चीज़ों के बारे में आप समझ लो अच्छे से। और जहाँ कॉमा है, देख रहे हो यहाँ पे न्यूमेरिक का भी यूज़ बहुत ज़्यादा हुआ है, यहाँ पे भी न्यूमेरिक, यहाँ पे भी न्यूमेरिक, क्योंकि डेट का भी यूज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। और जो बड़े बड़े वर्ड्स हैं, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस करो आप अच्छे से। जो बड़े बड़े वर्ड्स हैं इन जजमेंट ऑर्डर्स के, इनकी प्रैक्टिस करो। ठीक है, और देख सकते हो कहाँ तक है, ये देख सकते हैं कि
मतलब आप भले जब आप प्रैक्टिस करो यहाँ पे ना, तो टाइम मत देखो कि 20 मिनट का है या 25 मिनट का है या 30 मिनट का, 20 मिनट का टाइम मत दो, आप टाइपिंग करो और 1 घंटा कम से कम आपको देना है। इन पूरे मैटर्स को आप अच्छे से टाइप करो, फिर रिपीटेड टाइप करो नेक्स्ट डे, ठीक है। आदत बन जाएगी धीरे धीरे और स्पीड भी ग्रो करेगा, सच बता रहा हूँ आपको। और आप लोगों का जो टाइपिंग से जुड़ी जो मेन चीज़ें थी वो चीज़ें मैंने आपको बता दी कि एंटर आप कहाँ कहाँ देना है। जैसे यहाँ इसके बीच में दो मतलब स्पेस दिख रहा है कुछ ज़्यादा, तो दो एंटर मारना है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको 2 एंटर मारना है, और जहाँ पे जैसे एक्स्ट्रा स्पेस देनी, जैसे अप्लीकेंट के बाद एक जो है स्पेस है, फिर जो है कॉलन हाइफन है, तो इस तरह का आपको देना है। आपको वैसे भी नॉर्मल पता चल जाएगा। और एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पे कश्यप के बाद कॉमा लगा हुआ है, कॉमा के बाद जो है अक्षय कुमार शुक्ला, यहाँ पे स्पेस नहीं है। आपको यहाँ पे गलती से भी स्पेस नहीं देना। अगर आप स्पेस दे देते हो हड़बड़ा के इस टाइपिंग की हड़बड़ाहट में, तो आपका नंबर कट जाएगा, सही बता रहा हूँ। तो ये देखिए, बड़ा ध्यान से देख लीजिए कहाँ स्पेस है, कहाँ नहीं स्पेस है, कहाँ कॉमा देना है, कहाँ में ब्रैकेट लगाना है, कहाँ में स्लैश देना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे अपील नंबर है 172015 लिख देंगे, ये भूल गए लगाना, ठीक है। खड़ी पाई जो होता है, तो भैया इसको भी लगाना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। इन सब चीज़ों को बड़ा ध्यान से, बड़ा केयरफुली देख लो, क्योंकि देखिए मेरे लिए, मैं मानता हूँ कि शायद मेरे लिए थोड़ा सा आसान है टाइपिंग करना, थोड़ा सा आसान। ये नहीं कि बहुत आसान है यार मैं कर लूँगा, ऐसा नहीं। मैं मानता हूँ कि मेरे लिए थोड़ा सा आसान है कि मैं कर लूँगा टाइपिंग। लेकिन जिन लोगों की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, जिन लोगों की स्पीड अच्छी नहीं है, 50 के करीब नहीं है, 45 के करीब नहीं है, अगर 30 के करीब भी है ना, तो वो भी आराम से पा सकते हो, ठीक है। अच्छे नंबर पा सकते हो, 30 प्लस नंबर पा सकते हो। लेकिन हालांकि आपको सही करने होंगे। मतलब 25 की स्पीड या 30 की स्पीड अगर आप रख रहे हो तो 100% एक्यूरेसी रखो। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि आप 30 की स्पीड लेके चलो अगर आपको पास होना है। अगर शुरुआती तौर में आपको मतलब टाइपिंग नहीं आती है, आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो 30 की स्पीड बना के चलो। और ख़ास तौर से बेसिक प्लेन वाली टाइपिंग नहीं करनी है आपको करनी है ये वाली टाइपिंग, जजमेंट ऑर्डर्स वाली टाइपिंग करनी है, ठीक है। इनके जो है वर्ड को समझो, जब आप लिखोगे ना तो यूज टू हो जाओगे, हाथ भी बैठ जाएगा आपका, अच्छे से टाइपिंग कर पाओगे। विदाउट हाईलाइट वाली चीज़ें मैंने बताई थी ना पिछली वीडियो में, एक ट्रिक वाली है, यही वाली ट्रिक आप यूज़ करो। एक नोट पैड ओपन करो, जजमेंट ऑर्डर ओपन करो और टाइप करना शुरू करो, और इससे जो है प्रैक्टिस और अच्छे से बनाओ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें इसके बारे में आपको समझ में आ गया होगा। स्पेस, वर्ड, कॉमा, हाइफन, एंटर, इन सब चीज़ों के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक्स्ट्रा स्पेस, इन सब चीज़ों के बारे में समझ में आ गया होगा। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी इस वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, हैव अ ग्रेट डे।